हेलो दोस्तों, स्वागत है सीपी रिपेयरिंग में। तो दोस्तों देख सकते हो कि आज जो है मैं एक चार्जर पे फिर से एक वीडियो बनाने वाला हूं। तो दोस्तों इससे पहले मैं बता देता हूं कि मेरे पे एक कमेंट आया था और उसमें लिखा था कि जो है सर मेरे चार्जर में वॉइस आती है, इसका मतलब मेरा चार्जर ख़राब होने वाला है या ख़राब हो जाएगा या फट जाएगा, मतलब क्या प्रॉब्लम आएगी उसके बारे में बताइए। तो दोस्तों आज मैं उसके बारे में आज क्लियर करने वाला हूँ कि इससे आपका नुकसान होगा या नहीं होगा या ख़राब होगा। तो दोस्तों उसके बारे में आज बताऊँगा क्लियर कि इससे कोई प्रॉब्लम है कि नहीं है। तो दोस्तों मैं जो है मोबाइल अपने चार्जर में लगा के दिखाऊंगा। दोस्तों इसमें आवाज़ अभी आएगी तो इसे कनेक्ट कर लेता हूं। दोस्तों देखो कनेक्ट कर लिया है, शायद आपको आवाज़ आ रही हो, देख सकते हो। सुनो दोस्तों, शायद सुनाई दे रहा हो दोस्तों कि इसमें आवाज़ आ रही हो, शायद देख सकते हो। यहाँ पे हो सकता हो दोस्तों सुनाई दे रहा हो। तो दोस्तों इसको निकाल लेता हूँ मैं। तो यहाँ पे निकाल के अब दिखाऊंगा कि क्या प्रॉब्लम होती है। पहले तो मैं बताऊंगा कि शॉर्टिंग के समय पहले चार्जर को खोल लेता हूँ दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने चार्जर को खोल लिया है, ठीक है। यहाँ से दोस्तों चिपक गया है ये, थोड़ा सा हीट होके। इसको थोड़ा सा मैं अच्छी तरह निकालूंगा तब निकलेगा, ऐसे निकलेगा नहीं। ये देख सकते हो हल्का सा इधर काला हो गया है डैशबोर्ड की तरह यहाँ पे। दोस्तों इसको जो हम निकालता हूँ दूसरी तरफ से, ठीक है। उस तरह नहीं निकल रहा है उस तरफ से, तो इस तरह से निकाल लेते हैं। इधर से निकल गया है, निकल ही आएगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं इसको निकाल लेता हूँ। ये जो है खुल गया है, यहाँ से मैं निकालूंगा इधर से, ठीक है। यहाँ देख सकते हो कि इस तरह से होता है, ये दोनों तरफ से खुल जाता है दोस्तों। किसी तरह से आप खोल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो यहाँ पे जो है हीट हो गया था, शायद चिपक गया, इसकी वजह से उधर से नहीं निकला, तो इधर से निकाल लेता हूँ मैं। तो दोस्तों देख सकते हो कि यहाँ जब निकाल लिया हूँ मैं, अब इसमें बताएंगे कि क्या प्रॉब्लम कहाँ से हो सकती है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो कि ये जो है इसमें प्रॉब्लम जो आ रही है, मेरे चार्जर में आ रही है ये प्रॉब्लम। ये कभी कभी सारे वोल्टेज चले जाते हैं, इसके वोल्टेज भी नहीं आते हैं, और जो है इसकी एलईडी जो है अप डाउन करने लगती है। तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि इसका डायोड जो है कुछ ख़राब हो गया। यहाँ पे देख सकते हो पूरा मतलब हीट होके इसका सोल्डिंग आयरन भी थोड़ा सा यहाँ पहुँच गया है। इसमें क्या होता है जब डबल फ़ोन लगा दो, अगर ना ध्यान दो तो ये ज़्यादा हीट हो जाता है, क्योंकि ये शॉर्टिंग वाला काम करने लगता है, क्योंकि इसमें शॉर्ट हो जाता है थोड़ी देर बाद चलने के बाद शॉर्ट हो जाता है, और सिंगल लगाओ तो शॉर्ट नहीं होता है। तो दोस्तों इसमें ये प्रॉब्लम आ रही है। तो ऐसी जब प्रॉब्लम होती है तो अप डाउन जब होते हैं तो सारा कुछ चला जाता है। इसमें वॉइस भी आती है और साथ में वोल्टेज भी आते हैं, और साथ में एलईडी भी ग्लो होती है और साफ बंद होती है। अगर वोल्टेज आपके पूरे आ रहे हैं और ऐसा कुछ नहीं हो रहा है जैसा मैं बता रहा हूँ कि एलईडी और पूरे वोल्टेज जा रहे हैं, दोस्तों कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। पर इसमें हो चुकी है तो मैंने इसको ठीक करने की कोशिश करूँगा। मैं ठीक करूँगा इसको बाद में, क्योंकि मैं ठीक कर लूँगा। अभी चल रहा है तो मैं चला रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं। दोस्तों मैं दोबारा लगाऊँगा, अभी दिखाऊँगा कि ये काम कैसे करता है और कैसे इसमें आवाज़ आती है, क्योंकि जब लगाता हूँ फ़ोन में तो इसमें आवाज़ आती है। देख सकते हो दोस्तों मैं इसमें कनेक्ट करने जा रहा हूँ। अब देख सकते हो यहाँ पे कनेक्ट हो गया है, छोड़ रहा है पकड़ रहा है। अभी दोस्तों देख सकते हो कि यहाँ पे आवाज़ आएगी, देख सकते हो दोस्तों कि आवाज़ आ रही होगी, ठीक है। यहाँ पे आवाज़ आ रही होगी आपको थोड़ी सी। तो दोस्तों अगर आपके चार्जर में आवाज़ आ रही है और वोल्टेज भी आ रहे हैं, आपका फ़ोन अच्छी तरह चार्ज हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, तो दोस्तों आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपका चार्जर नहीं ख़राब होगा, ना कोई प्रॉब्लम आएगी। दोस्तों ऐसे चार्जर पुराने होते हैं या लोकल कंपनी के होते हैं तो उनमें कभी कभी आने भी लगती है, कभी कभी बंद भी हो जाती है, ऐसा होता रहता है, कोई प्रॉब्लम नहीं।